to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो वीडियो है वो है कि आप किस तरह थोड़े ही दिनों में उर्दू टाइपिंग में महारत हासिल कर सकते हैं। इसके लिए आप ऑनलाइन टाइपिंग और ये सॉफ्टवेयर जो मैं आपको बताने लगा हूँ, तो ये जो सॉफ्टवेयर है ये आप अगर चाहते हैं अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करना, तो मुझे जो कमेंट्स में अपना ईमेल एड्रेस या व्हाट्सएप नंबर उसमें मैसेज करना, और जो बेल का आइकन बटन है उसको ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिल सकें। और चैनल को भी सब्सक्राइब करें और इसको शेयर भी करें अपने व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप्स में भी। ये देख सकते हैं कि आप जो ये सॉफ्टवेयर है इसके अंदर आपको बड़ी यानी कि वैरायटी मिलती है। आप इसमें यानी कि बिगनर लेवल से और इंटरमीडिएट लेवल आप कर सकते हैं। ये जिस तरह ये इन्होंने लिखा, माहौलियाती आलूदगी एक आलमगीर मसला बन चुकी है। तो इसको आप टाइपिंग यानी कि आप बिगनर हैं, आपको कीज़ का नहीं पता कि आप कौन सी की प्रेस करें, तो क्या एम आएगा, मीम आएगा, अलिफ आएगा, हे आएगा। तो आप इसकी मदद से ना इजीली अपनी यानी कि स्पीड्स, और पहले तो आपको कीज़ का पता होना चाहिए कि ना आपको कौन सी की प्रेस करनी है तो क्या आएगा। तो आप इसके ज़रिए यानी कि अपनी टाइपिंग स्पीड को इंक्रीज़ और इन्हांस कर सकते हैं। पहले तो आपको कीज़ का पता लग जाएगा कि कौन सी की आपने प्रेस करनी है। तो ये ऑफलाइन है, यानी कि आप अपने कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर सकते हैं। अब इंस्टॉल करते हैं तो ये आप इसको इजीली यानी कि यूज़ कर सकते हैं। अपनी टाइपिंग स्पीड को चंद ही दिनों में आप इंटरमीडिएट लेवल और उसके बाद आप एक प्रोफेशनल हो जाएंगे। अभी जो पीपीएससी में पुलिस में जो जूनियर क्लर्क की आई हैं उन्होंने 30 की टाइपिंग स्पीड इसमें रिक्वायर की हुई है जूनियर क्लर्क के लिए। वर्ड पर मिनट नहीं है ये, यानी कि ये लेटर होते हैं, इसके हिसाब से आपकी यानी कि वो स्पीड बताता है। तो आप ये यानी कि रोज़ से भी यानी कि प्रैक्टिस कर सकते हैं कि आप ये डी से किया है, जी से आइन है, इस तरह आप यानी कि जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं। कौन सी रो यानी कि रो वाइज भी बताता है आपको, होम रो यानी कि 4 रो है ना, ये इस हिसाब से ये आपकी प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। ये प्रैक्टिस भी आपके लिए बड़ी ही हेल्पफुल है कि आपको कीज़ रिमेंबर होगी तो आप तभी आपकी स्पीड बनेगी। कीज़ जिस तरह हम इंग्लिश टाइपिंग में हम कीज़ को यानी कि बगैर देखे टाइप करते हैं, हमें पता होना चाहिए कि हमारे जो उंगलियां उनके नीचे कौन कौन सी की है, हम शिफ्ट के साथ दबाएंगे तो कौन सी की आएगी। सबसे पहले तो आपने ना की रिमेंबर करने के लिए बार बार प्रैक्टिस करें ताकि आपको पता हो कि आपके जो लेफ़्ट फिंगर्स और राइट फिंगर्स के नीचे कौन कौन सी कीज़ हैं। ये हम जो जेड वाली रो है उसकी प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। आप तमाम यानी कि यानी रो हैं, रो टॉप रो, बॉटम रो और ये रो की आप प्रैक्टिस करके आप महारत हासिल करते हैं कि एम यानी मीम है, जेड की जे है। इस तरह आप इसकी प्रैक्टिस करें। जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतनी ही जल्दी आपको यानी कि कीज़ रिमेंबर आप याद कर लेते हैं तो आपकी स्पीड जल्दी बढ़ेगी। अगर आपको कीज़ नहीं याद होती तो आप जितनी मर्ज़ी प्रैक्टिस करें तो आपको इससे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। तो आप यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करें और प्रैक्टिस इस पे करें। ये प्रैक्टिस के लिए यानी कि अच्छा सॉफ्टवेयर है। ये ऑफलाइन सॉफ्टवेयर है, इस यानी कि ये बड़ा इजीली मैं आपको कर दूंगा, आप अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर सकते हैं। और अपनी स्पीड यानी कि जो बिगनर लेवल है उनके लिए अच्छी है, क्योंकि अब सबसे पहले तो अपनी जो है ना ये जो कीज़ हैं ये आपने यानी याद करनी है। ये जब आप याद कर लें तो आप इजीली यानी कि लफाज की तरफ जाएंगे तो आप ज़्यादा गलती नहीं करेंगे। अगर आपको कीज़ नहीं याद होती तो आप यानी कि इसमें ज़्यादा गलतियाँ करते हैं। उर्दू टाइपिंग और इंग्लिश टाइपिंग में फ़र्क, उर्दू यानी कि इसमें ज़्यादा अल्फ़ाबेट्स हैं तो हमें कई दफ़ा यानी कि शिफ्ट यूज़ करना पड़ता है। इंग्लिश में हम शिफ्ट यूज़ करते हैं, सिर्फ जो हमने कैपिटल्स लिखने होते हैं उनके लिए हम शिफ्ट कीज़ यूज़ करते हैं। लेकिन उर्दू में यानी कि 37 अल्फ़ाबेट्स हैं और इंग्लिश में 26 हैं। तो ये 11 जो अल्फ़ाबेट्स हैं ये यानी कि हम इनको
यानी कि प्रेस करते हैं, इसमें ज़ेर ज़बर भी है ना उर्दू में, ये भी हमें कई दफ़ा इस, यानी कि अगर हम इसने ये किया तो इसके अलिफ के नीचे ज़ेर लगानी है, तो इसके लिए भी हमने यानी कि शिफ्ट के साथ यानी कि ये जो हैं इनको हम यूज़ करते हैं। यही यानी कि हमने कीज़ हमें यानी कि याद हो जाती हैं, तो हम इजीली हम कौन सी हमने शिफ्ट के साथ और उसके साथ यानी कि यूज़ करनी है। असल में टाइपिंग है माइंड का, और ये हम किस तरह हम यानी कि याद होती है हमें कीज़, तो हम स्क्रीन पे देख रहे होते हैं और हमारे हाथ चल रहे होते हैं, जिससे हम अपनी टाइपिंग स्पीड को बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा जब आपकी यानी कि आपको कीज़ याद हो जाती हैं, तो आप ज़्यादा यानी कि प्रैक्टिस करेंगे। ये लिमिटेड है, यानी कि आपको 1 मिनट या 2 मिनट की ही टाइपिंग यानी कि कर सकते हैं। तो अगर आप ज़्यादा देर की टाइपिंग करना चाहते हैं तो दूसरा तरीका है कि हम ऑनलाइन उर्दू टाइपिंग भी कर सकते हैं। ऑनलाइन उर्दू टाइपिंग करने के लिए इसके अंदर हमारे साथ काफ़ी यानी कि हम इंटर लेवल इंटरमीडिएट लेवल जब हम चल जाते हैं गेम्स, और ये यानी कि एक लाइन एडवांस लेवल पे जाके यानी कि मुश्किल लफ्ज़ आने शुरू हो जाते हैं, तो इसमें हम कर सकते हैं। दूसरा तरीका जो हम यूज़ करते हैं वो है ऑनलाइन टाइपिंग। ऑनलाइन टाइपिंग के लिए आपको इंटरनेट की ज़रूरत है, और आप ये नेट पर लिखें ऑनलाइन उर्दू ऑफिशियल टाइपिंग। जब आप क्लिक करेंगे तो ये जो लिंक आ गया यानी कि उर्दू ऑनलाइन स्पीड उर्दू टाइपिंग टेस्ट, ये आप खोलें साइट, और इसके अंदर यानी कि आप लिखें नाम, और ये आज के आपको काफ़ी यानी कि इसमें पैसेज मिल जाते हैं जो आपने टाइप करने हैं। इसमें काफ़ी वैरायटी है, काफ़ी यानी कि 50-60 यानी कि हैं। इसमें आप टाइम की भी लिमिट नहीं है, आप 1 मिनट की, 5 मिनट की, 10 मिनट की, और कितने भी मिनट तक आप इसमें टाइपिंग कर सकते हैं। और ये अगर जब आपको कीज़ याद हो जाती हैं, या आप याद कर लेते हैं किस, अगर ये कौन सी की है शिफ्ट के साथ दबाएंगे तो कौन सी की आएगी, तो फिर आप ऑनलाइन टाइपिंग तरफ जा सकते हैं। ऑनलाइन टाइपिंग में आपके पास इंटरनेट होने ज़रूरी है, और आपने जो काम करना है वो ये करना है कि आपकी जो कीबोर्ड की सेटिंग है ना, यानी कि जो कंप्यूटर में, इसमें आपने उर्दू इंस्टॉल कर लेनी है, या उर्दू इंस्टॉल कर लेनी नेट से, नहीं तो आप ये सेटिंग में जाके ना लैंग्वेज उधर से आपने उर्दू कर लेनी है। जब आप उर्दू नहीं करेंगे तो इंग्लिश आएगा, तो आपको ये टाइपिंग ही नहीं हो सकती। तो मैं आपको डेमो के तौर पे 1 मिनट की टाइपिंग करके दिखाता हूँ किस तरह आप कर सकते हैं। अगर आप इसमें अपनी लैंग्वेज नहीं चेंज करते, जैसे मैंने अभी उर्दू की थी, अगर वो नहीं करते तो आप यानी कि वो इंग्लिश ही लिखता रहेगा, तो आपकी टाइपिंग नहीं हो सकती। ये जिस तरह बगदाद एक मशरक़ी रियासत पर है, इसकी हम उर्दू टाइपिंग देखते हैं किस तरह होती है। फिर बात यही आ जाती है कि आपने कीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा यानी कि याद रखना है, कौन सी की किधर है। और तो मैं आपको यानी कि जो ऑफलाइन यानी कि जो टाइपिंग है, इसका लिंक लेने के लिए आप ना मेरे कमेंट्स जो सेक्शन है उसके अंदर आपने अपने ईमेल या व्हाट्सएप मैसेज करें, ताकि, और चैनल को भी सब्सक्राइब करें, उसको ना दूसरे व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप्स में भी शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और दोस्तों को भी शेयर करें। इसमें मेरे चैनल में काफ़ी और भी वीडियो बनाई है, और मैं ये भी आपको वीडियो अगले बना के बताऊँगा आप किस तरह आप सेटिंग यानी कि लैंग्वेज की चेंज कर सकते हैं। पास इंटरनेट होना चाहिए, और इसके अलावा आपने ना जो लैंग्वेज की सेटिंग है, जो टाइपिंग लैंग्वेज होती है ना, वो आपने चेंज करनी है। इसमें कीबोर्ड की यानी कि जो कीबोर्ड जो मर्ज़ी हो, लेकिन आपको ये होना चाहिए कि आप जो टाइप कर रहे हैं आपके जो हैंड के जो कौन सा लफ्ज़ आपको ये याद हो जाने चाहिए, तो आप अपनी टाइपिंग स्पीड को बढ़ा सकते हैं। तो उम्मीद है कि आप चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे, दूसरे दोस्तों तक भी इसको शेयर करेंगे। ये इस तरह आपको बताएगा आपके कितने लफ्ज़ ठीक है, कितनी गलती हैं, और कितनी स्पीड आ रही है। इसमें काफ़ी यानी कि है, आप काफ़ी अच्छी तरीके से यानी कि अपनी टाइपिंग स्पीड को बढ़ा सकते हैं। जिस तरह इसमें ये एक पैरा है, आप इसको टाइप करके, अब इसमें प्रैक्टिस तो हर काम में ना, प्रैक्टिस जितनी करेंगे उतनी ही जल्दी स्पीड बढ़ती है। कीबोर्ड का जो है ये फोनेटिक में होती है ज़्यादातर, आप टाइप करते हैं यही चलती है इसमें ही, यानी कि आपको जो इसमें आपको यानी कि फोनेटिक कीबोर्ड होती है, ये आपको पता नहीं चाहिए क्या है, किस तरह है, अलिफ किधर है, चे किधर है, कौन सी आपने करनी है, मीम,
इस तरह आपने यानी कि कीबोर्ड को याद करना है। कीबोर्ड यानी कि मस्ट है ना, ये आप याद करेंगे तो आपकी स्पीड इंक्रीज़ होगी, नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं होता। स्पीड ज़्यादा गलती यही होती है कि हमें यानी कि कीबोर्ड के वो नहीं याद होते, तो हम अपनी स्पीड को बड़ी ही यानी कि मज़ीद आने वाली वीडियो में आपको और टिप्स बताऊंगा कि आप किस तरह अपनी स्पीड को इंक्रीज़ कर सकते हैं। मैं कीबोर्ड के बारे में भी आपको बताऊंगा कि आप किस तरह अपनी फिंगर को यानी कि उस पर प्लेस करेंगे तो किस तरह आपने यानी कि टाइपिंग में अपनी स्पीड को इंक्रीज़ करना है। आप जितनी गलतियाँ कम करेंगे वो इसमें टाइपिंग में होता है, आप गलतियाँ कम करें आपकी स्पीड यानी कि ज़्यादा होगी। जब गलतियाँ करते तो आपकी स्पीड कम होना शुरू हो जाती है। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जो बेल का आइकन बटन को क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की जो नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैं मज़ीद वीडियो से बनाऊँगा और आप कमेंट्स में बताएं आप किस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching. Please like, comment and share and subscribe my channel for more videos.